Hey guys, welcome to Avi Vlog. आज हम आपके सामने लेके आए हैं रेड गियर का कीबोर्ड। चलिए अनबॉक्सिंग करते बिना लेट किए। सो ये है प्रोडक्ट, 2.5 किलो का, साला बहुत भारी है। तो खोलेंगे अभी। अरे वो ये वाला है, वो बास्केटबॉल में जो खेलती है लड़की, डिंग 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 करती है, यही था बस। ये प्लास्टिक। तो भाई गेमिंग कीबोर्ड, वो भी किसका है? रेड गियर का है। पैकिंग तो अच्छा ही है, यहाँ पे आप देख सकते हो रेड गियर लिखा हुआ है। और कीबोर्ड कुछ इस तरह दिखता है। यहाँ पे आपको हाथ रखने के लिए खुलता उलता है शायद ये। मतलब ये इसका जो वेट है वो अच्छा खासा, नहीं भी हो तो ये 2.5 किलो या 3 किलो आसपास को, जितने एक लैपटॉप का वेट होता है उसी के अकॉर्डिंग इसका वेट होगा। तो अब इसको खोलते हैं और देखते हैं इसका जो प्रोडक्ट है क्या है, इस बॉक्स के अंदर क्या है। फोम। सो पहले डब्बे में देख लेते हैं। तो डब्बे में तो ये कुछ क्लिप के जैसा, पता नहीं क्या है, देख लेंगे बाद में लगा के। और कुछ है नहीं, लगता है पेपर है, वारंटी कार्ड वगैरह होगा। ओके, यूज़र मैनुअल, ये तो रहना ही था। इलेक्ट्रॉनिक चीज़ में ये नहीं रहेगा तो फिर कैसे होगा। डब्बे में सारा स्पेसिफिकेशन है। वीडियो आप पॉज करके यहाँ पे देख लो। अब तो तेज़ हो ही देखने के लिए, पढ़ने के लिए, जाने के लिए। तो अभी मेन चीज़ के और देखते हैं, कीबोर्ड कैसा है ये कीबोर्ड। तो भाई डब्बे के अंदर 2 चीज़ मिला, एक ये कीबोर्ड और एक ये भाई हाथ रखने वाला। तो सेम वो माउस का जैसा वायर है, यहाँ पे बड़ा सा बोका है, क्या पता। और इसमें कुछ ढक्कन लगा हुआ है इसका। क्वालिटी अच्छा है वायर का, देख लो आप सामने से। एंड ये रहा भाई कीबोर्ड, रेड गियर का प्रॉपर गेमिंग कीबोर्ड। आवाज़ अच्छा दे रहा, वेट है भाई कीबोर्ड का। मतलब ये कुछ ना ऐसा लग रहा है ना मेटल का नहीं है, बट प्रोडक्ट बहुत हेवी है, अच्छा है। बटन का आप आवाज़ सुन ही सकते हो। और यहाँ पे है ये वॉल्यूम बढ़ाने का है या लाइट चेंज करने का, कुछ भी होगा, पर कोई है। ओहो, दबता भी है ये देखो। तो भाई अब गेमिंग तो बहुत भयंकर ही होगा। इसका देखेंगे अभी कैसा है, लाइट वाइट। और इसका दूसरा चीज़ देखते हैं क्या है वो दूसरा वाला। सो ये है वो दूसरा प्रोडक्ट। उसी में कीबोर्ड में जो इसका अटैचमेंट है वो ये है। और अच्छा सा प्रीमियम लुक लग रहा है ये, छूने में भी क्लिप के जैसा लगता है, ये फट से लग जाएगा। तो अभी वो कीबोर्ड में इसको फिट करके देखते हैं कि इसका साइज़ क्या बड़ा हो जाता है। तो आपका भाई ज़्यादातर रेड गियर का सामान यूज़ करता है, क्योंकि मैं अभी तक देख रहा हूँ कि इस प्रोडक्ट में, मतलब जितने भी सारे इसके प्रोडक्ट्स रहते हैं बहुत बढ़िया रहते हैं यार। कम बजट में आपको पूरा एक प्रॉपर गेमर बना देते हैं। उसको पहले हम लोग लगाते हैं। ओके, यहाँ पे क्लिप है तो उसको पहले फिट कर लेते हैं। तो भाई लैम्बोर्गिनी तो भाई तैयार है, एकदम लग रहा है कि स्पॉइलर है किसी गाड़ी का। और साइज़ देख रहा हो क्या बड़ा हो गया, आराम से आप यहाँ हाथ रख सकते हो। इसकी लाइटिंग वगैरह टेस्ट करेंगे और देखेंगे। तो ये मुझे अच्छा लगा, मतलब अगर आप इसको ऐसे ऊपर भी रखते हो ना तो ये ऐसे नीचे रहेगा, सपोर्ट के लिए सही है। बाकी आवाज़ तो पुराना वाला जो टाइप राइटर होता है उसके जैसा है, तो ये चीज़ अच्छा है। अभी लाइटिंग वगैरह देखते हैं। मैंने रूम पूरा अंधेरा रखा हुआ है ताकि आपको लाइट प्रॉपर इसमें आप देख सको। और 0.5 में ये शूट हो रहा है तो थोड़ा बहुत लाइट कम दिखेगा। जैसे मैं स्टार्ट करता हूँ तो ये लाइट्स आपको पूरा जैसे दिख रहा है ये कुछ इस तरह दिखता है। एंड हाँ ये यार क्या दिख रहा है ये, मतलब जो कैमरे में दिख रहा है ना, जैसे मैं अभी फुल कीबोर्ड छोड़ के कोई एक जगह पे पॉइंट करता हूँ, फिर देखो रोशनी कितना ज़्यादा है। इस क्वालिटी का रोशनी यहाँ पे दिखा रहा है, जबकि आपके इस नॉब में भी लाइट जलता है। और थोड़ा दूर से ही मैं दिखाता हूँ ताकि इसी में आप बढ़िया से आप इसको देख सको। और इसमें मैंने अपने सिस्टम पे डाउनलोड कर रखा रेड गियर का सॉफ्टवेयर, जो कि आप रेड गियर के साइट से भी डाउनलोड कर सकते हो। इस पर तो मुझे वो सीडी मिली नहीं, तो मैं अभी इसके सॉफ्टवेयर को इंस्टॉल कर रहा हूँ। और इसके साइट से डाउनलोड करोगे सॉफ्टवेयर तो इस पर देख लेना कि आप जो परचेज़ करो, ऑब्वियसली नया परचेज़ कर रहे हो तो आफ्टर 1 अगस्त 2021 ही डाउनलोड करोगे तो वो लेटेस्ट सॉफ्टवेयर रहेगा। सो मैंने इसी को डाउनलोड किया अभी और ये अब इंस्टॉल्ड है। अब हम लोग इसके कीबोर्ड के क्वालिटी एंड लाइटिंग वगैरह को देखते हैं। सो जैसे ही मैंने ये ऑन किया
इधर पूरा लाइटिंग जिग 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 होने लगा पूरा, बहुत बहुत मस्त हुआ था। इसमें बहुत सारे लाइटिंग इफ़ेक्ट से चेंज आप कर सकते हो। ब्रीदिंग तो नॉर्मल है, सब कीबोर्ड में ये सब रहता ही है। मुझे ये समझ में नहीं आया कि मैं इसके कलर्स चेंज कर सकता हूँ कि नहीं, ये ऑप्शन नहीं दिया। लाइक मेरे रॉक का जैसे यहाँ पे लाइटिंग है, मैं हर एक लाइट चेंज कर सकता हूँ, ये चीज़ मुझे दिख नहीं रहा। तो अभी मैं देखता हूँ चेंज करके प्रॉपर, मैं शायद ध्यान नहीं दिया हूँगा। ये वेव्स चल रही है यहाँ पे, स्टार लाइट नहीं, ये मतलब ये लाइट फिक्स्ड लगता है मुझे। ये स्नेक है, ये ऐसे ही चलते रहेगा, स्नेक वाली लाइटिंग। देन ये स्टार जिटर जो तभी था, डिक चिक डिक चिक डिक चिक। देखना पड़ेगा कौन सा कहाँ लाइट है क्या नहीं है। रात में नॉर्मली ऑन करके रखो, सही रहेगा, सारा दिखते रहेगा कम से कम। ये ब्रश एंड दिस इज़ नियॉन वेव। अंधेरा करके रखा ना, तो हमें तो ऐसे देखना पड़ेगा यार कीबोर्ड कहाँ कौन सा क्या है क्या नहीं है। सो अब लाइट्स ऑन कर लेते हैं। एंड ये रहा रेड गियर का ये सॉफ्टवेयर जो मैं यूज़ कर रहा था, जिसमें यहाँ पे फंक्शंस भरे हुए हैं बहुत सारे। आप आराम से इसको चेंज कर करके देख सकते हो यहाँ पे। और यहाँ पे भी कुछ मैक्रो सेटिंग, मैक्रो है, कुछ इसमें ऑप्शंस है। मैक्रो में आप क्लिक करोगे तो ये सब ऑप्शंस आएगा। देन ये सेटिंग्स में भी अलग सेटिंग्स है। फिर रिस्टोर करना था, अब रिस्टोर कर दो, मैं कर ही देता हूँ यार, नॉर्मली यूज़ करूँगा। तो ये लाइट ऑफ हो गया जैसे मैंने रिस्टोर किया, और ये नॉर्मल हो गया, बढ़िया। तो सारे सेटिंग्स अगर मैंने जो चेंज किए होंगे वो अब नॉर्मल हो चुके हैं। सो अब लाइट्स ऑन करते हैं। लाइट्स ऑन करने के बाद आप देख ही सकते हो किस तरीके का ये प्रोडक्ट दिख रहा है। आप आराम से इस पर हाथ रखो यहाँ पे, और आराम से आप यहाँ से यूज़ कर सकते हो इसे। सो ये है हमारा रेड गियर का प्रोडक्ट, यू कैन सी अ लोगो है। और ये बटन आप वॉल्यूम वगैरह मीडिया प्लेयर का बढ़ा सकते हो, प्ले पॉज कर सकते हो। यहाँ पे सारा देख रहे हो कि आप यहाँ पे फंक्शन के साथ जो कीज़ अवेलेबल है ये भी अवेलेबल है यहाँ पे। ये कुछ स्क्रैचेस नहीं है, ये डिज़ाइन है। लाइक डी का ऐसे है, बी का ऐसे है, ओ का ऐसे है, तो ये फ़ॉन्ट ही है इसका। तो ये रेड गियर का अपना फ़ॉन्ट है, देख लो आप। आर में भी ऐसे कुछ। मैं एक बार आपको इसे इस लाइट पे डिस्को वाला जो भी था इसका वो चला के दिखाता हूँ। तो ये कुछ इस लाइट में इस तरह दिखता है। एंड अगर मैं इसके लाइट मैं अपने रूम के लाइट्स अगर बंद कर दूँ तो ये कुछ इस तरह दिखता है। सो बढ़िया है ये, बढ़िया है ये प्रोडक्ट। आप जैसे देख सकते हो इसमें लाइट वगैरह चल रहा है। एंड बहुत सारा लाइटिंग वगैरह आप इसमें चेंज कर सकते हो, बहुत सारे इसमें ये। तो ये प्रोडक्ट मैंने लिया 2199 में। प्रॉपर गेमिंग कीबोर्ड, अच्छे वेट कीबोर्ड का जो क्वालिटी है ये भी बहुत बढ़िया है। सो यू कैन गो फॉर इट, गो परचेज रेड गियर। इस रेट में अच्छा, अगर आधे दाम में भी लेना चाहो तो इस प्रोडक्ट का 1000 में भी ऐसे कुछ में आता है ये, जिसमें शायद ये अवेलेबल नहीं होगा। और कुछ लाइटिंग वगैरह कुछ चेंजेस होंगे। थैंक यू फॉर वॉचिंग माई चैनल एंड प्लीज़ लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब।